इस इंडिपेंडेंस डे लेट्स ऑनर इंडियाज़ नेचुरल ब्यूटी बाय प्रोटेक्टिंग इट फ्रॉम बलून्स। ये गुब्बारे दिखते तो बहुत सुंदर हैं, लेकिन हमारी वाइल्ड लाइफ और एनवायरनमेंट को बहुत नुकसान पहुंचाते हैं। इन बलून्स के छोटे छोटे पीसेस जो कि नॉन बायोडिग्रेडेबल होते हैं, बर्ड्स और मरीन एनिमल्स को हार्म करते हैं, क्योंकि ये इसे खाना समझ के खा लेते हैं। हमारी प्लॉगिंग ड्राइव्स में भी हम कई बार ये बलून्स के पीसेस उठा चुके हैं। ये सब अननेसेसरी है और रोका जा सकता है। तो इस 15 अगस्त सजावट के लिए पेपर, कपड़ा या रीयूजेबल डेकोरेशन यूज़ करो और बलून नहीं, पेड़ लगाओ। यही हमारे फ्रीडम फाइटर्स को सच्ची श्रद्धांजलि होगी। इस रील को 15 अगस्त से पहले ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करो।